ये आपका EMD लोको। ओहो, दुख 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 भाई, अभी तक यहाँ सुनाई दे रही है पटरियों तक। सर ऑन बजा। ये आपकी स्वर्ण जयंती राजधानी एक्सप्रेस जो कि मुंबई से आ रही है। तो भाई ये मेरे ख्याल से शंटिंग हो रही है यहाँ पे आपकी, शायद न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पर लगा रहे हैं इसको। अभी कोच एकदम खाली है, इसका मतलब ये अभी न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन जा रही है, वहाँ पे लगेगी, फिर वहाँ से जाएगी अपने मुंबई। शायद मुंबई नहीं जाती है, अहमदाबाद जाती है, सॉरी मिस्टेक हो गई फिर से। स्वर्ण जयंती राजधानी एक्सप्रेस।